नमस्कार दोस्तों, ऑल मेडिसिन नॉलेज में आपका स्वागत है। आज हम बात करते हैं टोरक्स सिरप की कि इसके बेनिफिट क्या है, इसके यूज क्या है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो यहाँ पर जो टोरक्स सिरप है, सबसे पहले ये 100 ml में आता है। और सबसे पहले देखते हैं कि जो टोरक्स सिरप है इसका प्राइस क्या है। तो यहाँ पर जो टोरक्स सिरप है इसका प्राइस दिया हुआ है 99 रुपये। और यहाँ पर लिखा है मैन्युफैक्चरिंग डेट मार्च 2020, यानी जो टोरक्स सिरप है इसको मार्च 2020 में बनाया गया है। और यहाँ पर लिखा है एक्सपायरी डेट फरवरी 2022, यानी जो टोरक्स सिरप है ये फरवरी 2022 में एक्सपायर होगा। अब हम बात करते हैं कि जो टोरक्स सिरप है इसके बेनिफिट क्या है। तो टोरक्स सिरप जो होता है किसी भी प्रकार के खांसी में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। जैसे गीली खांसी हो गया, सूखी खांसी हो गया। कभी कभी क्या होता है कि रात को सोते समय बहुत तेज़ी से खांसी आती है लेकिन बलगम नहीं निकल पाता है। उस कंडीशन में भी टोरक्स सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब हम बात करते हैं कि टोरक्स सिरप को यूज कैसे करना है। तो जो टोरक्स सिरप होता है इसको 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml शाम, 3 टाइम इसको कंटिन्यू यूज करना है। अब बात करेंगे 10 ml क्या है, तो इसको हम खोल के दिखा रहे हैं। यहाँ पर ये जो ढक्कन लगा हुआ है, देखिए इस प्रकार से टोरक्स सिरप आते हैं। और यहाँ पर जो ये ढक्कन है 5 ml का है। अब 2 ढक्कन पिएंगे तो 10 ml हो जाएगा, यानी 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml शाम को कंटिन्यू पीना है। और इसको पीने के बाद पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि क्या होता है कि अगर आप पानी का इस्तेमाल कर लेंगे तो जो दवा गले में लगा रहेगा वो धुल जाएगा। तो धुलने के बाद क्या होगा, ये गले में अपना असर नहीं दिखा पाएगा। इससे क्या होगा कि आपकी खांसी ठीक नहीं हो पाएगी। ये सिर्फ नहीं, कोई भी खांसी की सिरप हो, किसी भी खांसी के सिरप में यूज करने के बाद पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। ठीक, अब हम बात करते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो जो टोरक्स सिरप होता है ये देखा जाए तो जितना डॉक्टर कहा जाता है, डॉक्टर के अनुसार उतना ही इसको यूज करना है। अगर आप अधिक मात्रा में इसका यूज कर लेते हैं तो ये क्या होता है कि जितनी भी प्रकार की खांसी की सिरप आती है सब में कुछ मात्रा में अल्कोहल होती है। तो उससे क्या होता है कि आपको नींद बहुत ज़्यादा आती है और आप नशे में हो जाते हैं। इसके ये साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो आज का वीडियो हमारा यहीं तक रहेगा। अगर हमारे इस चैनल पर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारी जितने भी नई वीडियो हो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।